हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है। राजस्थान में मानसून के तीसरे दौर की बात करेंगे। कब बारिश हो सकती है? राजस्थान में मानसून के तीसरे दौर की बारिश समीकरण बदलेगी। मौसम विभाग संभावना जता रहा है कि उदयपुर संभाग में भी अच्छी बारिश हो सकती है और वहां बारिश की कमी दूर हो जाएगी। इसके अलावा पूर्वी राजस्थान पर बारिश का जोर अधिक रहेगा। उधर अगले 5 दिन तक राजस्थान में लगभग सूखा रहेगा। कुछ एक स्थानों पर छिटपुट बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है, जिसके चलते 29 अगस्त से 4 सितंबर तक राजस्थान में अच्छी बारिश की संभावना है। जयपुर के केंद्र निदेशक आर.एस. शर्मा ने माने तो तीसरे दौर में 1 सप्ताह तक बारिश का योग बन रहा है। धन्यवाद।